जबकि सच यह है कि उस कैदी के शरीर से सिर्फ एक ही बोतल खून निकाला गया। वैज्ञानिकों ने उसके पलंग के नीचे एक और पाइप जोड़ रखा था जो पानी के टैंक से कनेक्टेड था। कैदी को पाइप से टब में बूंद बूंद पानी गिरने की आवाज सुनाई दे रही थी, जिससे वो खून के टपकने की आवाज समझ रहा था। और उसके मन में यही थॉट्स यानी विचार चल रहे थे कि मेरे शरीर से खून बूंद बूंद करके बाहर टपक रहा है और मैं मर रहा हूं। वो कैदी यही दोहराता रहा कि मेरे शरीर से खून बाहर टपक रहा है।